दोस्तों, आपने अपने आसपास बहुत से नशे देखे होंगे, लेकिन क्या आपको मालूम है एक परिंदा ऐसा भी है जो नशे का आदी है? जी हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना है। मध्य प्रदेश भारत के खेतों में ये रंगीन तोते चर्स के आदी हैं। मकामी किसान अपने बाल नोच रहे हैं क्योंकि ये रंग बिरंगे तोते इनके चर्स के खेतों पर हमला कर देते हैं। बिल्कुल ऐसा ही जैसे आप किसी की दावत पर खाने पर हमला कर देते हो। लेकिन सवाल ये है कि ये तोते इस नशे के रास्ते पर आखिर चले कैसे? माहिरीन का ख्याल है कि मीठी खुशबू और इसके ताकतवर नशे ने इन मासूम परिंदों को मुकम्मल तौर पर आदी बना दिया है। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।